नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको कलर व नंबर थेरेपी द्वारा हिकअप अर्थात हिचकी का इलाज बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, यह बिल्कुल ही आसान है तथा इसका असर कुछ ही समय में होने लगता है। इसके लिए आपको एक ब्राउन अर्थात भूरे रंग का स्केच पेन या मार्कर पेन लेना है तथा चित्र के अनुसार हथेली के विपरीत ब्रैकेट में -1 तथा ठीक इसके नीचे ब्रैकेट में +6 लिख देना है। दोस्तों, इस थेरेपी में प्रयोग की जाने वाली प्रिकॉशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसे आप देख सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।